अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है खुरम और आप देख रहे हैं केके बर्ड जोन। माशाल्लाह से सलीम भाई, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक ठाक हैं सलीम भाई? आज आप हमें कहाँ पे लेके जा रहे हैं? अपने खेतों में। आपने सुना है कि तीतर के अंडे ढूंढे हैं। हाँ ढूंढे, 7 अंडे हैं। और कौन सा तीतर है ये? काले वाला? काले वाला। चलो दोस्तों लेके चलते हैं आपको काले तीतरों के अंडों। जी दोस्तों, ये देखें सलीम भाई माशाल्लाह से जा रहे हैं और ये इनकी फसलें हैं खरबूजों की, और इधर ये ढूंढेंगे तीतर के अंडे। काला तीतर अक्सर ऐसी जगहों पर अंडे देता है। ये देखें जी सलीम भाई, देखते हैं। जी सलीम भाई, कहाँ पे आपने अंडे देखे थे काले तीतर के? तरह ढूंढे तो सही। ये इधर ही देखे, मिल तो नहीं रहे हमें, बड़ी मुश्किल ही होगी है। दिखाएं। वाह जी वाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें जी काले तीतर के अंडे, माशाल्लाह माशाल्लाह। अब इसको हम लेके जाएंगे और ये इनको इंक्यूबेशन करवाएंगे मशीन के अंदर। सलीम भाई बहुत बहुत मेहरबानी, आपने हमें ये तोहफा दिया। जी दोस्तों, अभी हम चलते हैं काले तीतर के जहाँ पे हमने अंडे रखे थे। हम आपको दिखाते हैं, हमने मशीन में नहीं रखे, हमने नेचुरल हैचिंग करवाने की कोशिश की है। जी दोस्तों, ये हमारा एक पिजन का सेक्शन है, इसी के अंदर हमने तीतर के अंडे रखे हैं। तो चलते हैं, देखते हैं किन किन को हमने तीतर के अंडे दिए हैं। माशाल्लाह से ये देखें, एक अंडा इस कबूतर को दिया है और एक इधर दिया है, एक इस कबूतर को दिया है। ये देखें, अब जैसे ही इनके बच्चे निकलेंगे तो इंशाल्लाह ताला हम आपके साथ वीडियो को शेयर करेंगे और आपको दिखाएंगे कि तीतर के बच्चे किस तरह से बड़े होते हैं। जी दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।